नहीं नहीं, ये वाला। हाँ। ये दो तरह का देख लीजिए इधर पहले, तब कुछ करिएगा। एक इससे करेंगे, है ना, लॉरियल का है मजरेला कलर। एक इससे करेंगे और एक इसको ये कहते हैं स्टिक का है। ये डेवलपर है, 40 वॉल्यूम का है। ठीक है, ये दोनों मिला के कलर किया जाता है। इसमें गोल्डन कलर आएगा। ये ब्लीच पाउडर जो ब्लेंडर का है ये कहते हैं। ये डेवलपर हो गया, ये ब्लीच पाउडर हो गया, है ना। दोनों मिला के हम लोग करते हैं। एक पे पहले इसको करते हैं। ठीक है, ये सबका रेशियो होता है, तो उतना आप लोग नहीं समझेंगे, सिंपल तरीके से बस समझना है ना। इसमें चम्मच था, इसमें पता नहीं क्या होगा चम्मच। जितना लेंगे, जितना हमारा बाल रहेगा उस हिसाब से हम लोग करेंगे। इसको हमेशा ग्लव्स पहन के करते हैं, है ना। पहले ये ट्रेंड में चलता था, पहले ज़्यादा इसका होता था। ये ना रहे लेकिन ये दो ज़रूर रहना चाहिए। हाईलाइट दिखती है, इसको इतना है तो इसके अंदाज से रेशियो के हिसाब से इसको लिया जाता है। लेकिन आपको अंदाज से बना रहे, है ना। देखिए, हम इसको अच्छे तरह से फेंटेंगे। ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पतला होगा फिर बहने लगेगा। फिर अच्छा से इसको फेंटेंगे। फेंट के थोड़ा देर इसको रख देंगे। जितना भी इसमें रहेगा पार्टिकल्स वो बढ़िया से घुल जाएगा। अब इसका मात्रा ज़्यादा हो जाएगा ये पाउडर का, तो बाल क्या होता है, बहुत लोग करते हैं तो क्या हुआ, इसका मात्रा ज़्यादा दे देते हैं, अंदाज नहीं रहता, इसका भी ज़्यादा रहता है और इससे ज़्यादा रहता है, तो बाल उसको गला के निकालता है, झड़ा देता है ना। अगर हमको मेजरमेंट यानी नाप तोल सही रहेगा दोनों का, तो बाल कभी नहीं गिरेगा। कम से कम इसको 40 से 45 मिनट रखना है। और ये भी ध्यान होता है कि किसी पे की हो ना, क्या दिक्कत आया, क्या आसानी हुआ, बताओ। फिर भी आसानी दिक्कत कुछ हुआ होगा ना। तो दिक्कत ये होता है, अगर ये मेहंदी लगा हुआ बाल है, जैसे हीना कोटेड रहता है ना, तो उस पर हम लोग करेंगे ना तो कभी कभी नहीं चढ़ता है, क्योंकि वो लेयर बना लेता है। तो उसको निकालने का अलग तरीका है। अगर जिसके पास मेहंदी लगा बाल नहीं होता है, मेहंदी लगा बाल नहीं होता है, जो हीना नहीं करता है, कोई मेहंदी नहीं लगाया, कोई कलर नहीं किसी तरह का किया, ऐसा सिंपल बाल रहता है, तो क्या होता है, उसको वर्जन हेयर कहते हैं। यानी वो किसी केमिकल से नहीं है, वो जैसा बाल ओरिजिनल है वो है। ठीक है, तो उस पर हम लोग 35 से 40 मिनट में आराम से चढ़ जाता है, बहुत जल्दी चढ़ता है। अगर यही हीना कोटेड बाल रहता है तो फिर ये दिक्कत होता है। यानी हो कोटेड मीन्स होता है कि उस पर कलर किया हुआ है, तो उस पर कलर नहीं आता है। समझ में आ रहा है टिंकल? नहीं आएगा तो पूछिएगा, ठीक है। तो इस पर हम लोग कर रहे हैं,
ये बाल भी कई तरह के होते हैं। बाल को भी 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर, 8 नंबर, 9 नंबर, 10 नंबर बाल को भी पहचाना। तो इसका भी एक अलग क्लास है, पढ़ाई है ना। तो सिंपल तरीके से समझिए, आप लोगों को पढ़ाई नहीं करना है तो सिंपल से करिए। इसको सिंपल तरीके से बता रहे ताकि आप लोग आसानी से कर सकती हैं। इसको अच्छा से लगाएंगे, ग्लव्स रहना चाहिए। लेकिन जैसे ये हमारा जड़ है, ये जड़ है ना, तो 1 इंच दूरी पे ही करना चाहिए, जड़ में भूल के भी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि 40 और 30 नंबर का जो होता है ये वॉल्यूम कहलाता है। ये लिखा हुआ ना, नंबर लिखा हुआ 40 और 30, 20 वाला जो आता है वो जड़ पे जाता है। जो रूट से जो कलर किया जाता है वो 20 नंबर का होगा। 20 नंबर का मेरे पास वहाँ मैट्रिक्स का है, और ये 40 नंबर का, ये भी मैट्रिक्स का है ना। तो कंपनी और भी है, तो मैट्रिक्स का है ये। तो ये 40 नंबर का है, 30 नंबर का, ये जड़ पे नहीं होता है। जड़ से अगर हम लोग कलर करेंगे तो क्या होगा, बाल को टूट के गिरा देगा। पतला हो गया है। टाइम देख लीजिए कितना हो रहा है घड़ी में। आगे पीछे अच्छा से बाल को पूरा अच्छा से इसको करना होगा। देखिए मोड़ने का तरीका, यहाँ से मोड़ लेंगे ताकि ये लॉक हो जाए, ठीक है। ये लॉक हो जाए ऐसे, ये लॉक हो जाए, और उसके बाद इसको ऐसे अब इसको रख देंगे, है ना। इसी तरह बाल पे किया जाता है, वो कभी नहीं गिरेगा, सब तरफ से लॉक है। फोल्ड करना बताया ना, उस तरह से होता है, ये इसी तरह से होता है ना, लॉक हो गया। बाल्याज होता है, ग्लोबल होता है, बहुत तरह का होता है। दूसरा दीजिए कटोरे।